अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, आइडियाज़ एक्सपर्ट में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी मशीन जो ऑफलाइन से ऑनलाइन करनी है। पहले मैंने एक वीडियो में आपको बताया है वो तरीका, अगर वो तरीका काम ना करे तो फिर ये एक दूसरा तरीका है, मेथड है इसका। इससे इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने हैश, स्टार और स्टॉप का बटन साथ प्रेस करना है। हैश, स्टार और स्टॉप, ऐसी स्क्रीन आपके पास आ जाएगी। इधर आपने कोड लिखना है 6789, एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद इस तरह की स्क्रीन आपके पास आ जाएगी। इसमें से आपने आना है जी एडजस्टमेंट्स पे। एडजस्टमेंट्स पे आने के बाद आपने सेलेक्ट करना है DC301 NVM इनिशियलाइज़र। DC301 NVM इनिशियलाइज़र। इसे करने के बाद आप नेटवर्क कंट्रोलर पे आएंगे। नेटवर्क कंट्रोलर पे क्लिक करेंगे। इसे आप करेंगे इनिशियलाइज़। आप मेरी अभी मशीन में ये इशू नहीं आ रहा, अगर आपके साथ ये आ रहा है तो आप इसे इनिशियलाइज़ करेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाजमी लाइक करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। इनिशियलाइज़ करने के बाद ये मशीन आप इनिशियलाइज़ करेंगे तो ये मशीन क्लोज़ पे क्लिक करेंगे तो मशीन रीस्टार्ट हो जाएगी। रीस्टार्ट होने के बाद ये फिर ऑन होगी तो उम्मीद करूँगा कि आपको वो मसला हल हो चुका होगा। अगर मशीन स्टार्ट करने के बाद एक एरर दे रही हो, फ्यूज़र मॉड्यूल का एरर, तो उसमें परेशान नहीं होना। आपने जस्ट मशीन को फिर एक दफ़ा रीस्टार्ट कर देना, वो एरर भी आपका चला जाएगा। और उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको आपकी अच्छी तरह रहनुमाई करेगी। घबराना नहीं है, जब फ्यूज़र मॉड्यूल का एरर आए तो जस्ट मशीन को फिर रीस्टार्ट कर देना और इंशाल्लाह आपकी USB पोर्ट वर्किंग करने लग जाएगी। शुक्रिया जी।